तेरा ये नाइट्रो बटन चलेगा ना? हमने सारे पैसे लगा दिए प्रेम। अरे ये बटन दबाते ही गाड़ी फाड़ के निकलेगी। क्या बात कर रहा है? तू देखता जा। मैं सोच रहा हूँ इस रेस के बाद अपनी रेसेस ऑर्गेनाइज करूँ। सब गाड़ियाँ मेरी डिजाइन की हो, अलग अलग कॉन्सेप्ट्स की। गुड आइडिया। मैं भी सोच रहा हूँ इस रेस के बाद मैं अपनी एक म्यूजिक कंपनी खोलूं, जी सीरीज की तरह कॉफी सीरीज। नॉट बैड, नॉट बैड। अपनी गाड़ी तो फर्स्ट पोजीशन पे है। मैंने तुम्हारी तरफ से 5 लाख लगा दिए। आज तो जैकपॉट पक्का। सॉरी। जा रहे टुमू। ये दो गधे तो डरबी के घोड़े निकले। आगे बढ़ गया है। बटन दबा दबा। दबाता हूँ यार। और भी गाड़ियां आगे बढ़ गई हैं प्रेम। बटन दबा दबा ना। हाँ दबाऊंगा। 5 किलोमीटर बाकी है। बटन दबा प्रेम, बटन दबा। अभी नहीं। 4 किलोमीटर बाकी है प्रेम।
3 किलोमीटर बाकी है। प्रेम बटन दबा। 1 किलोमीटर बाकी है। प्रेम बटन। ओके, ऑल द प्रेम, सच में तेरी गाड़ी फाड़ के निकली।